हमने लास्ट क्लास में रूल ऑफ ओ देखा था और आज हम देखेंगे रूल ऑफ यू या साउंड ऑफ यू। तो रूल ऑफ यू का पहला रूल क्या बोलता है? वर्ड की शुरुआत क्या? वर्ड की शुरुआत अगर यू से होती है तो यू को अ बोलना। क्या बोलना है? अ बोलना है। यू को हमने क्या बोलना? अ। जैसे UMBRELL क्या हो जाएगा हमारा? अम्ब्रेला। क्या? अम्ब्रेला। UNDER ये क्या हो जाएगा? अंडर। अल्टीमेट क्या हो जाएगा? अल्टीमेट। जैसे UPPER क्या हो जाएगा हमारा? अपर। इसी तरह UPON ये क्या हो जाएगा हमारा? अपॉन। क्या हो जाएगा? अपॉन। UGLY क्या हो जाएगा? अगली। UMPIR क्या हो जाएगा? अंपायर। UNBOX क्या है? अनबॉक्स। ठीक, तो ये हमारा है। अगर यू की शुरुआत, अगर वर्ड की शुरुआत यू से ही होती है तो हमने उसे अ बोलना है। एक वर्ड यहाँ पे है UNABLE, तो यहाँ पे एक वोवेल है हमारा यू, फिर एक कॉन्सोनेंट है, फिर हमारे यहाँ पे एक वोवेल है। क्या है? ए। ये जो हमारा वोवेल है वो है ए। ठीक, अगर वर्ड में आपको वोवेल ए दिखे, ठीक, तब आपने यू को भी क्या ही बोलना है? यू ही बोलना है। ठीक, तो ये हो गया हमारा अनेबल। अब हम बात करते हैं रूल नंबर 2 की। ये क्या बोलता है? वर्ड की शुरुआत यू से हो लेकिन यू के बाद, मतलब हमारा एक यू होगा, प्लस में कॉन्सोनेंट होगा, प्लस में एक वोवेल होगा। क्या? वोवेल। ठीक, जैसे ये हमारा यू होगा, प्लस कोई भी कॉन्सोनेंट होगा, प्लस में जो वोवेल होगा वो हमारा क्या होगा? आई हो सकता है, यू हो सकता है, या ई हो सकता है, और जो बचा हमारा वो हो जाएगा टी। ये क्या हमारी ये वोवेल है, ये कॉन्सोनेंट है, फिर वोवेल में क्या होना चाहिए? ये होना चाहिए। तो यहाँ पे जो यू होगा ना, इसे हमने यू ही बोलना है। क्या बोलना है? यू बोलना है। ठीक, जैसे यूनी क्या हो गया? यूनिवर्स। जैसे इसमें क्या है? ये हमारा यू है, फिर कॉन्सोनेंट है, प्लस वोवेल में क्या हमारा है? इन तीनों में से आई यू ई में से हमारा आया है, तब हमने इसे क्या बोलना है? यू ही बोलना है। ठीक, तो यूनिवर्स हो गया हमारा ये। इसी तरह यूनिफॉर्म क्या? यूनिफॉर्म, ये हमारा यूनिफॉर्म हो गया। इसी तरह USURP क्या होगा? यूज़र। क्या? इसे हम बोलेंगे यूज़र। ये हमारा यू, ये हमारे यहाँ पे भी वोवेल यू ही आ गया, तो यानी कि हमारा एक आई आ गया और ये आ गया, तो हमने इसे यू बोलना है, तो ये हो जाएगा हमारा यूज़र। ठीक, क्या?
यूज़र, तो हमने इसे क्या बोलना है, यू को यू ही बोलना है। ये हो गया हमारा यूज़र, USER। ठीक, ये क्या हो गया हमारा वोवेल, कॉन्सोनेंट, फिर वोवेल। और वोवेल में क्या आया, आई भी हमारा आ चुका है, यू भी हमारा आ चुका है और ई भी हमारा आ गया, तो हम इसे बोलेंगे यू। इसे हम तब भी क्या बोलेंगे, यू ही बोलेंगे। इसे भी हमने यू ही बोलना है और इसे भी हमने यू ही बोलना है। ठीक, तो यू ये भी हो गया, ये भी है, ये भी, तो ये हो गया यूनिवर्स, यूनिफॉर्म, यूजर्प, यूजर। क्या हो गया, यूजर। जैसे होता है ना यूजर आईडी। एक वर्ड होता है यूनाइटेड, इसे हम बोलते हैं यूनाइटेड, क्योंकि ये एक नाम है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, तो इसे हम यू ही बोलेंगे। और ये यूनाइटेड, जिसे हम बोलते हैं USA। ठीक, ये हो गया यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। वर्ड BU, ये हो जाएगा व्यू। क्या हो जाएगा, व्यू। कॉलिक, क्या हो जाएगा, विकोलिक। अब बात करते हैं रूल नंबर 3 की। वर्ड के बीच में, वर्ड के बीच में, वर्ड के बीच में यू आए, क्या यू आए, तो यू की जो साउंड होती है वो यू होती है, तो यू को हम यू बोलते हैं। जैसे ये वर्ड हमारा ब्यूकॉलिक, क्या ब्यूकॉलिक। ठीक, न्यूमरस्टिक, ज़्यादातर केस में ये होता है कि यू की साउंड अ ही होती है। अधिकतर आपको मिलेगा कि यू जो है उसे हम अ ही पढ़ते हैं। क्या है, एन हो गया, ये हो गया, ये क्या हो गया, न्यू, लेकिन ये होता है नंबर। ठीक, अब यहाँ पे क्या हुआ, यू को हमने क्या पढ़ दिया, अ पढ़ दिया, तो नंबर, मतलब सबसे ज़्यादा केसेस में हमने यू को अ ही पढ़ना है। जैसे कुछ वर्ड है RUN, ये क्या हो गया, रन, गन। ठीक, क्या हो गया, रन हो गया, गन हो गया। और BURN, ये क्या हो गया हमारा, बर्न। क्या हो गया, बर्न। इसी तरह टर्न, ठीक, बस, रश। ठीक, और हम कुछ जगह इसे ऊ भी पढ़ते हैं, जैसे बुल। ये क्या है, BURRY, भरी हो गया हमारा। ठीक, PUSH, क्या हो गया, पुश। FULL, क्या आ जाएगा, फुल, पुट। अब इसी से एक वर्ड बनता है, ये कट हो गया। तो ज़्यादातर केस में हम यू को अ बोलते हैं और यू बोलते हैं, बस यही बोलते हैं। यहाँ पे कुछ वर्ड है, जैसे अगर आपको एक कॉन्सोनेंट दिखे, क्या दिखे, कॉन्सोनेंट प्लस वोवेल, फिर प्लस कॉन्सोनेंट प्लस वोवेल। ये कॉन्सोनेंट कोई भी हो सकता है और ये वोवेल होगा हमारा, वो क्या होगा, यू होगा। और ये जो हमारा वोवेल होगा वो ई होगा। तब हमने यू के क्या बोलना है, यू, क्या बोलना, यू। जैसे SURE, हमारा कॉन्सोनेंट हुआ, वोवेल यू हुआ, फिर कॉन्सोनेंट पर वोवेल ई, तो ये क्या आ जाएगा, श्योर। क्या, श्योर। PURE, ये क्या आ जाएगा, प्योर। ठीक, तो श्योर हो गया, प्योर हो गया। LURE, क्या हो जाएगा, ल्योर। CURE, क्या आ जाएगा, क्योर। MATURE, ये क्या आएगा, मैच्योर। तो ज़्यादातर केस में यही होता है। ठीक,
तो यू आएगा, हमारा ई आएगा, तो इससे हमने यू को हमने क्या बोलना, यू, तो ल्योर, फिर क्योर, फिर में जो, बस। ठीक, हम यहाँ पे कुछ वर्ड लिखते हैं, जैसे BLUE, ये क्या हो गया हमारा, ब्लू, क्या हो गया, ब्लू। CUE, ये क्या हो गया हमारा, क्यू, लेकिन यहीं पे QUE, यू, ये हो गया क्यू, क्या हो गया, क्यू। SUE, ये क्या हो गया, शू। वेन्यू, क्या हो जाएगा, वेन्यू। तो मतलब अगर यू और ई दिखे तो हमने यू बोलना है, ठीक। लेकिन यहाँ पे क्या है, ब्लू, ये क्या है, ब्लू, तो यहाँ पे भी यू होगा, क्या, ब्लू, ब्लू। क्यू, इसे भी हम बोलते हैं क्यू। शू, क्या, शू। वेन्यू, वेन्यू, ठीक। तो यू और ई दिखे आपको तो आपने यू बोलना है, क्या, यू। अब कुछ एक्सेप्शन होते हैं, इससे कुछ अलग वर्ड होते हैं, जैसे GUE, ये क्या हो गया हमारा, गेस। GUEST, क्या हो जाएगा हमारा, गेस्ट। GUERDEN, गार्डन, क्या हो गया, गार्डन। और वर्ड है जैसे BUILT। अब UIL आया तो इसे बी पढ़, UI को हमने क्या पढ़ना, बी, तो ये हो जाएगा बिल्ड। BUILD, क्या हो जाएगा, बिल्ड। तो UI हमने क्या बोलना, ई बोलना है, क्या, बिल्ड हो गया, बिल्ट हो गया। इसी तरह बहुत सारे वर्ड बनते हैं। बिल्डर्स, BUILDERS, क्या हो जाएगा, बिल्डर्स। BUILDING, क्या हो गया, बिल्डिंग। ऐसे बहुत सारे वर्ड बनते हैं। तो यू हमने ख़त्म कर लिया आज। तो हमने आज सारे वोवेल के साउंड ख़त्म कर लिए। ए का ई, आई, ओ, यू, हमने ये सारे वोवेल यानी कि इनकी साउंड क्या होती है, इनको हम अलग अलग जगह इनकी अलग अलग प्रोनाउंसिएशन होती है। तो आज हमने वोवेल के हर एक वर्ड को हमने क्या कर लिया, डिस्कस कर लिया, ख़त्म कर लिया आज हमने। तो अब हम आगे बात करेंगे कॉन्सोनेंट की प्रोनाउंसिएशन की। जितने हमारे कॉन्सोनेंट हैं हम उनको अलग अलग जगह क्या क्या बोलते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।